हाय दोस्तों, मैं 8वीं क्लास में हूँ और मेरे पास एक ये डाइस है, ये दिख रहा होगा। और इसमें ये बिल्कुल डेकोरेट है, मतलब कहा जाए तो ऐसे सभी कलर सुपर हैं। ये देख लीजिए इस टाइप का। पर हमारे इस क्लास में एक ऐसा छात्र है, आप इसको कैसे भी चेंज कर दो कलर को, वो ज़्यादा से ज़्यादा 1 मिनट लेगा या 2 मिनट, और वो क्या कर देगा पूरा फिर इसको कलर को बराबर कर देगा एकदम, जहाँ जिस ऊपर में जैसे साइज में है। तो मैं बिगाड़ देता हूँ इसको और मैं उस छात्र को बुलाऊँगा और वो आके इसको देखिएगा, ज़्यादा से मिनटों में कंप्लीट कर देगा उसको। ये देखिए, जितना हो सकता अपने तरफ से इसको जो डिस अरेंज है उसको डिस अरेंज में चेंज कर दूँगा। मैं बुलाना चाहूँगा छात्र शिवा। ये देखिए, अब ये इसको क्या करेगा, अरेंज करेगा कलर को बिल्कुल। कितने मिनट लगता है आप लोग देखते रहिएगा। क्लियर करो भाई। पूरे कलर अरेंज हो गए अपने आप। जो मुश्किल से मतलब लगता है 1 मिनट लगा होगा, इससे ज़्यादा नहीं लगा होगा। 1 मिनट में कंप्लीट हो गया। ये कला मेरे से तुम्हारे से दिन भर भी प्रयास करता तो शायद नहीं होता। बहुत बहुत धन्यवाद। क्लेप करो भाई शिवा के लिए।